तो गाइस बताओ, ये बहुत डर रहे थे तो इसको थोड़ा पानी पिलाना चाहिए। देखो कितना अच्छे से पानी पी रहे हैं। ये बहुत तकलीफ में है, सोच रहे हैं हम इसको अभी मार ही डालेंगे, यही सोच रहे हैं। लेकिन इसको ज़्यादा पानी नहीं पिलाएगी क्योंकि इसको सांसें अटक रहे थे। हाँ, और बिना देरी करके इसको छोड़ देंगे। ज़्यादा देर उसको रखेगी तो मर जाएगी डर से। ये बहुत डरा है अभी। अब देखो।